لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما بقية الله ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله من يومنا هذا إلى لقاء الله أما بعد فقد قال الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. صلوات پڑھیں گے محمد. اعزائے گرامی، اس سے پہلے کہ میں اپنے عرائض آپ کی خدمت اقدس میں پیش کروں، درخواست ہے سورہ فاتحہ کی برائے مرحوم حجت الاسلام سید ثنا عباس زیدی ابن سید زہیر عباس زیدی. اللهم صل. عزیزان گرامی، اللہ جل شانہ نے اس کائنات میں بے شمار مخلوقات کو لباس وجود عطا کیا، لیکن یہ سارے مخلوقات یکساں نہیں ہیں، نہ شکل و صورت کے لحاظ سے، نہ طاقت و صلاحیت کے اعتبار سے، اور نہ منزلت و شرف کے لحاظ سے. شکل و صورت بھی الگ الگ ہے، توانائیاں بھی سب کی الگ ہیں، رتبہ اور مقام بھی سب کا ایک جیسا نہیں ہے. البتہ یہ تفریق کرمنا بنی آدم، ہم نے فرزندان آدم کو مکرم بنایا ہے. مکرم خلقت میں بھی مکرم ہیں، شکل و صورت میں بھی مکرم ہیں، صلاحیتوں میں بھی مکرم بنایا ہے پروردگار نے. لقد کرمنا بنی آدم وحملناہم فی البر والبحر، اور انہیں طیب رزق دیا ہے، نسل بھی طیب بنائی ہے، زندگی بھی طیب بنائی ہے، رزق جو عطا کیا ہے وہ بھی طیب عطا کیا ہے. امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں رزق سے مراد یہ عام غذا نہیں ہے، بلکہ رزق سے مراد علم ہے، رزق سے مراد علم ہے،
وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, ہم نے انہیں طیب علم عطا کیا ہے, طیب روزی انہیں عطا کیا ہے. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا, جتنی مخلوقات ہم نے پیدا کیا, اگرچہ یہاں پر لفظ کثیر ہے مگر مفسرین جمی مراد دیتے ہیں, تمام مخلوقات پر ہم نے بنی آدم کو فضیلت عطا کی ہے. اور بنی آدم بھی سب برابر نہیں ہیں, ساری مخلوقات پر اللہ نے فضیلت عطا کی ہے بنی آدم کو, برتری دی ہے بنی آدم کو, لیکن بنی آدم میں بھی سب برابر نہیں ہیں, سب مساوی نہیں ہیں. اللہ نے عرض کیا کہ برتری انہیں صلاحیت کے اعتبار سے بھی برتری دی ہے, خلقت کے لحاظ سے بھی انہیں برتری دی ہے. انسان کو جب اللہ نے پیدا کر کیا کہا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, احسن تقویم اسے پروردگار نے عطا کیا ہے, ممتاز خلقت اسے عطا کی. جتنی مخلوقات کو اللہ نے پیدا کیا ان کے مقابلے میں انسان کی خلقت کو اگر دیکھا جائے, اللہ نے فرشتوں کو پیدا کیا مگر فرشتوں کا وجود بھی یہ جو ہے بسیط وجود ہے, اللہ نے بہائم کو پیدا کیا ان کا وجود بھی جو ہے بسیط وجود ہے, صرف بنی آدم ہے جس کا وجود مرکب وجود ہے. مولا کائنات امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب رحمۃ اللہ فرماتے ہیں, ان اللہ عز وجل رکب فی الملائکۃ عقلاً بلا شہوہ, اللہ نے فرشتوں کو عقل عطا کی ہے مگر خواہشات سے عاری رکھا ہے. ورکب فی البہائم شہوتاً بلا عقل, اللہ نے بہائم کو جانوروں کو خواہشات سے نوازا ہے مگر عقل سے محروم رکھا ہے. ورکب فی بنی آدم کلتہما, لیکن بنی آدم اور فرزند آدم کی جب باری آئی ہے اسے خواہشات سے بھی نوازا ہے اور عقل سے بھی نوازا ہے. ایک صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. تو خلقت کے لحاظ سے بھی اللہ نے بنی آدم کو جو ہے برتری عطا کی اور اختیار و آزادی سے نواز کے بھی اسے فضیلت دی ہے. یہ صرف انسان کی خاصیت ہے کہ اللہ نے انسان کو آزاد پیدا کیا ہے, مختار پیدا کیا ہے. جتنی بھی مخلوقات ہیں انسان کے سوا وہ سب کے سب مجبور ہیں. جو راستہ پروردگار نے مقرر کر دیا ہے تکویناً, ذرہ برابر بھی اس سے انحراف ان کے ہاں ممکن نہیں ہے, لیکن اللہ نے یہ شرف انسان کو دیا ہے اسے صلاحیتوں سے نواز کے, اسے خواہشات بھی عطا کی ہیں, اسے عقل بھی عطا کیا ہے. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا واما کفورا, راستہ ہم نے دکھا دیا, صلاحیتیں ہم نے عطا کر دی ہیں. اب یہ انسان کی اپنی مرضی ہے, چاہے تو ان صلاحیتوں کا صحیح استعمال کر کے شاکر بن کے فرشتوں سے بھی افضل ہو جائے, اور چاہے تو کفران نعمت کر کے جانور سے بھی بدتر ہو جائے. جس انسان کے لیے اللہ کا یہ ارشاد ہو رہا ہے کہ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا, اسی انسان کے بارے میں یہ بھی ہے کہ اولئک الانعام, وہ تو جانور جیسا ہے, بل ہم اول جانور سے بھی بدتر ہے. کہیں کو اسے تشبیہ کی جا رہی ہے کتے سے, تشبیہ دی جا رہی مثلہ کمثل الکلب, کہیں کو اسے گدھے سے جو ہے تشبیہ دی جا رہی ہے کمثل الحمار, وہ گدھے جیسا ہے, کہیں پر اسے پتھر سے تشبیہ دی جا رہی ہے کل حجارہ او ہی اشد قسوا, یہ تو اس کے دل پتھر جیسے ہیں بلکہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہے. تو یہ انسان اپنی آزادی اور اپنے اختیار سے جس طرح سے چاہے, چاہے تو اپنے کو اشرف المخلوقات بنا لے اور چاہے تو اپنے کو جانور سے بھی بدتر بنا کر کے بدترین مخلوقات میں اپنا نام شامل کرا لے. تو عزیزو, اللہ نے انسان کو تمام مخلوقات پر برتری دی, اتنی ساری نعمتیں عطا کی, لیکن ان سارے انسانوں کو بھی ایک جیسا درجہ نہیں دیا ہے, سب برابر نہیں ہیں, کچھ کا درجہ کم ہے, کچھ کا درجہ زیادہ ہے. کس کا درجہ زیادہ ہے, کس کا درجہ کم ہے؟ اللہ نہ کسی کو بلا وجہ فضیلت عطا کرتا ہے اور نہ کسی کا مقام گھٹاتا ہے. ارشاد ہوا کچھ معیار ہیں,
जिनको अपना करके, जिनको निगाहों में रख करके अपने को बरतर बना सकते हो, उनसे दस्तबरदार होके अपने को कमतर बना सकते हो। एक अहम तरीन मेयार जो फजीलत के लिए परवरदगार ने करार दिया वो मेयारे इल्म है। अल्लाह ने इल्म को मेयार करार दिया है बरतरी के लिए और फजीलत के लिए। قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, मेरे हबीब इनसे कह दीजिए क्या आलिम और जाहिल दोनों बराबर हो सकते हैं? इस्तेफाम इनकारी है, हरगिज नहीं। आलिम का रुतबा जाहिल से बढ़ करके है। जो चीजें इंसान को फजीलत अता कर सकती हैं, एक उनमें से इल्म है, एक ईमान है। यरफअल्लाहु الذीना आमनू वल्लदीना ऊतुल इल्म, अल्लाह ने बुलंदी अता की है साहिबान ईमान को, बुलंदी अता की है और उन्हें जिन्हें अल्लाह ने इल्म से नवाजा है। लेकिन अजीजों, उलमा भी सब बराबर नहीं है, उलमा भी सब बराबर नहीं है। कभी इल्म की फजीलत है मगर मुतलक नहीं है, इल्म की फजीलत मुतलक नहीं है, मुकय्यद है। इल्म वही फजीलत का हामिल है, आलिम वही मुहतरम मुअज्जज और मुकर्रम है जिसमें चंद शर्तें पाई जाएं। पहली शर्त जो कुरान मजीद ने बयान की है वो ये है कि आलिम वही काबिल एहतराम है जिसके यहां अमल पाया जाए। अगर इल्म है मगर अमल नहीं है, सबसे पहला मरहला तो ये है कि इल्म को हासिल किस लिए किया है, नियत इल्म क्या है, हुसूल इल्म से पहले जो चीज तय हो जाना है मकसद इल्म क्या है। क्योंकि जब तक मकसद और नियत इल्म वाज़े न हो जाएगी तब तक आगे की मंजिलें तय न होंगी। और अगर पहले ही मरहले में मकसद हुसूल इल्म वाज़े हो गया तो आगे की मंजिलें भी आसान हो जाती हैं। मकसद हुसूल इल्म क्या है? अपनी बरतरी जताना, लोगों पर दोष जमाना, शोहरत हासिल करना, मकबूलियत कमाना है, मकसद क्या है? पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम फरमाते हैं, मुमकिन एक इंसान के पास इल्म है, बहुत ज्यादा इल्म है, शायद अल्लामा ज़हर है, उससे बड़ा कोई आलिम नहीं है, तो क्या सिर्फ इल्म का होना उसकी फजीलत के लिए काफी है? हुजूर फरमाते मन तलबल इल्म लियुबाही बिहिल उलमा औ लियतमार बिहिस सुफहा और यस्रफा भी वजूह अन्नास इलैह, किस लिए मदरसे में जा रहे हैं, किस लिए हौज़ात इल्मिया में जा रहे हैं? मदरसों में जाने का मकसद क्या है? हुसूल इल्म का, हुसूल इल्म की गरज क्या है? का जी हमारे महल्ले में एक मौलाना रहते हैं, उनका बड़ा एहतराम है, उनकी बड़ी इज्जत है, उनका बड़ा चर्चा है, हम भी जाएंगे हौज़ा पढ़ करके आएंगे, उनसे ज्यादा पढ़ करके आएंगे, नतीजे में उनका ग्राफ नीचे गिरेगा, हमारा ग्राफ ऊपर हो जाएगा। उन्हें मरूब करने के लिए, उन्हें दबाने के लिए, उनका दर्जा घटने के लिए, अपना दर्जा बढ़ाने के लिए गए हैं होशे में पढ़ने के लिए। औल यतमार बिहिस सुफहा, या आम लोगों को, आम लोगों पर धौंस जमा, रे साहब फना साहब तो बड़े अल्लामा है, क्या कहना है, ऐसी मजलिसों में ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करेंगे जो समझ में किसी की ना आए मगर मद्दाह सर हो जाएं। सलवात पढ़ेंगे मोहम्मद आले मोहम्मद, यतमार बिहिस सुफहा, अवाम पे दौंस जमाने के लिए, अरे फला साहब क्या कहना है, उनसे बड़ा तो कोई आलिम नहीं, उनसे बड़ा तो कोई काबिल फाजिल नहीं है। औल यस्रफा बिही वुजूह अन्नास इलैह, या इसलिए जा रहे हैं कि शोहरत हासिल होगी, मकबूलियत हासिल होगी, महबूबियत हासिल होगी। अगर ये मकसद है इल्म हासिल करने का, याद रखिए इल्म मुतलक फजीलत नहीं है, सिर्फ आलिम होने की बिना पर कोई मोहतरम नहीं होता है। अगर इन तीन वजूहात से कोई इल्म हासिल करने के लिए जाता है, हुजूर अकरम फरमाते हैं फलयतबव्वअ मक़अदहु मिनन्नार, इसे चाहिए जहन्नम में अपना ठिकाना तलाश कर ले। अच्छा, नीयत तो बड़ी अच्छी थी, अच्छी नीयत से गए थे, गए थे इल्म को समझने की, न किसी पर धौंस जमाना है, न किसी को जलील करना है, न किसी को हकीर करना है, न किसी का रुतबा घटाना, नहीं, नीयत बिल्कुल साफ और पाक थी। ढेर सारा इल्म सीख करके आ गए, आकर के अपने घर में बैठ गए, अब इल्म पर अमल नहीं हो रहा है, जानते तो सब कुछ हैं। कह दीजिए साहब की गीबत के ऊपर तकरीर कर दी, उनसे अच्छी तकरीर कौन कर सकता है? माशाल्लाह हदीसों का आयतों का हम बार लगा देंगे। उनसे कहिए झूठ के खिलाफ एक तकरीर कर दी, उससे अच्छी तकरीर कौन कर सकता है?
आता सब है, जानते सब कुछ है, इल्म हर चीज का मौजूद है, मगर अमल नहीं है, अमल नहीं है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब अबू ज़र को खिताब करके कहते या अबा ज़र, वैसे बात है कयामत के दिन जो आमाल जिनके खराब हैं, गुनाह जिनके नाम है आमाल में, सजा तो मिलेगी, मगर सबकी सजा एक जैसी तो नहीं ना है, सबकी सजा एक जैसी ना। हम लोग हैं जो सबको एक ही लाठी से हटना शुरू कर देते हैं, लेकिन कयामत में ऐसा नहीं है, हर एक की सजा अलग है, सबको एक जैसी सजा नहीं मिलेगी, जैसा जुर्म वैसी सजा। किसी का जुर्म कम है सजा भी कम है, किसी का जुर्म ज्यादा है सजा भी ज्यादा है। कयामत के दिन सबसे ज्यादा सजा किसे मिलेगी, सबसे ज्यादा सजा किसे मिलेगी? जनाब अबू ज़र को खिताब करके हजरत फरमाते हैं या अबा ज़र इन अशद الناس عذابا يوم القيامة, ए अबू ज़र कयामत के दिन सबसे ज्यादा अजाब किसे होगा? आलिमुन ला यंतफ़ु बिइल्मिही, सबसे ज्यादा अजाब उस आलिम के लिए है जो अपने इल्म के मुताबिक अमल नहीं करता। सलावात पढ़ेंगे मोहम्मद आले मोहम्मद, तमाम मखलूकात में अल्लाह ने इंसानों को बर्तरी दी, इंसानों में अल्लाह ने उलमा को बर्तरी दी। उलमा कौन से आलिम किसे बर्तरी हासिल है? क्योंकि अर्ज कर दिया कि अगर इल्म है अमल नहीं है तो कुरान ने क्या कहा है, मसलहु कमसलिल कल्ब, उसकी मिसाल कुत्ते जैसी, किसके बारे में कहा गया है, जाहिल के बारे में या आलिम के बारे में? तो भला बाउरा वक्त नहीं कि मैं पूरा किस्सा आपको सुनाऊं, नाम तो सुना होगा ना, कौन था बलाम बाउरा, जाहिल था कि आलिम? अपने इल्म को हक के महाज के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा था, हक के महाज के खिलाफ इल्म को इस्तेमाल कर रहा था। मसलहु कमसलिल कल्ब, इसके साथ कुत्ते जैसी है, ये कुरान की लफ्ज़े हैं। न कोई साहब ना कहे कि मौलाना मिंबर से कुत्ते का नाम ले लिया। मुश्किल ये भी है कि बहुत सारे तकद्दुसात हमने खुद से मुहैया कर लिए हैं कि ये तो मिंबर से कहीं नहीं चाहिए, नतीजे में बहुत सारे मारिफ को गला घोटना पड़ देता है कि साहब वो कहेंगे अरे मिंबर से ये लफ्ज कह दिया, ये मसला बयान कर दिया है। बहुत मुश्किल मरहला होता है बहरान उलमा इकराम के लिए। मसलहु कमसलिल कल्ब, उसकी मिसाल कुत्ते जैसी है। तो अमल, अमल का दायरा तो और वसी है ना। आलिम के लिए अमल के मैदान में एक अहम मैदान यह है कि जो सीखा है वो दूसरों को सिखाए, जो सीखा है वो दूसरों को सिखाए। सबसे अहम मसला है नश्र इल्म और तबलीग इल्म, तबलीग और नश्र इल्म का मरहला है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हुजूर फरमाते मा अतल्लाहु आलिमन इल्मा इल्ला अखज़ा अलैहि मीसाक, अल्लाह ने किसी आलिम को इल्म दिया ही नहीं मगर यह कि उससे एक अहद ले लिया। क्या है वो अहद? उलमा से क्या अहद लिया है अल्लाह ने? मगर ये अल्लाह ने उससे अहद, अहद क्या है? अल्लाह यक्तुमा, अहद ये है कि जो इल्म हासिल किया है उसे छुपाओ नहीं, हालात कैसे ही हो हालात को बहाना नहीं बनाया जा सकता है। इल्म अगर हासिल किया है, इल्म अल्लाह ने अगर तुम्हें अता किया है, शर्त यह है कि इल्म को छुपाओ नहीं, जहां जरूरत पड़ जाए इजहार इल्म की वहां इल्म को इजहार करना है। अगर समाज किसी गुनाह को सवाब समझने लगे, किसी गुनाह को सवाब समझने लगे, अब यहां आप तो जानते हैं ना कि ये सवाब नहीं ये गुनाह है, मालूम है कि नहीं? जिन्हें नहीं मालूम है वो तो माफ है, जिन्हें पता है अगर वो अपने इल्म का इस मौके पर इजहार नहीं करते हैं, यानी अहद शिकनी के गुनाह के मुर्तकिब हुए हैं। और याद रखिएगा जन्नत में दाखिले की शर्त है वो ईफाए वाद, ईमान की शर्त है वादा वफाई,
वक्त बिल्कुल नहीं है कि मैं तफसीलात में जाऊं, कुरानी आयात है हदीस को उठा करके देखिए, बगैर वादा वफा किए हुए इंसान बहिश्त में नहीं जा सकता है, जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकता है। आयात और अहादीस के रोशनी में अर्ज कर रहा हूं। तो अल्लाह ने अहद ले लिया है कि जहां तुमने इल्म हासिल किया छुपा नहीं सकते इल्म। अभी शुरू में हदीस को पेश किया गया कि वहां जहां पर मौला कायनात हजरत अली अपने तालिब अलैहिम सलाम फरमाते हैं, इज़ा ज़हरत अल-बिदअ, जब कभी बिदअतों का जुहूर हो जाए। बिदअत क्या है? बिदअत यही है ना कि जो दीन में है उसे दीन ना समझा जाए, जो दीन में नहीं है उसे दीन समझा जाए। कितनी भी चीजें आप उठा करके देख लीजिए, जो दीन में नहीं है उसे दीन समझा जाने लगे, ये बिदअत। जो दीन में है उसे दीन ना समझा जाए, ये बिदअत। यही तो बिदअत है ना। हर नई चीज को तो बिदअत नहीं कहते जो वो कहा करते हैं, उनसे बहस नहीं है, हमें तो अपने घर से मतलब है। हर वो चीज जो दीन है उसे अगर दीन ना समझा जाए, हिजाब दीन है कि नहीं, मजलूमों की मदद दीन है या नहीं, जालिमों के मुकाबले में डट जाना दीन है या नहीं, कभी बिदअतों का जुहूर हो जाए, जो सीखा है इल्म ना, वाजिब है आलिम के ऊपर कि अपने इल्म का इजहार करे, वइल्ला फअलैहि लानतुल्लाह, वरना उस पर अल्लाह की लानत है। तो सिर्फ इल्म का हासिल कर लेना बाइसे फजीलत नहीं है। अजीब हदीस है पैगंबर की, फरमाता असला हमारे यहाँ होता है ना कौन आलिम है, कौन जाहिल है, कौन छोटा आलिम है, कौन बड़ा आलिम है। तो आमतौर से हम देखते हैं कि साहब हौज़े इल्मे नजफ में कौन कितने साल रहा है, किसने कौन कौन सी किताब पढ़ी है, किसने लुमा पढ़ी, किसने मकासिब पढ़ी, कौन दरसे खारिज में गया। आमतौर से हम लोगों को छोटे बड़े आलिम को नापने का पैमाना यही होता है, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पैमाना मुकर्रर किया है, जो पैमाना हुजूर ने मुकर्रर किया, वो ये नहीं है कि लुमा पढ़ा है कि मकासिब, दरसे खारिज में गए हैं या नहीं, देखो कि अमल कितना है। आगाह हो जाओ, आलिम वो है जो अपने इल्म के मुताबिक अमल करे, अगर अमल नहीं करता तो वो आलिम ही नहीं है, और अगर अमल कर रहा है तो वही आलिम है, चाहे दो ही साल हो गए रहा हो, चाहे शरा इस्लामी पढ़ करके चला आया हो, लुमा तक भी उसकी बारी नहीं पहुंची थी, जितना पढ़ा है उस पर अमल कर रहा है। तो अमल का एक मरहला क्या है? नश्र इल्म है, तबलीग इल्म है, तबलीग दीन है। अजीजों, ये तबलीग दीन का फरीजा बड़ा अहम फरीजा है, मुबल्लिग दीन का रुतबा बड़ा रुतबा, अलबत्ता शराइत के साथ अभी अर्ज करूंगा, मुबल्लिग दीन का रुतबा बड़ा रुतबा है। सारे अंबिया की बेसत काहे के लिए, अंबिया की बेसत का मकसद क्या था? बेशत अंबिया का मकसद जो कुरान मजीद बयान कर रहा है वो लोगों को जेवर इल्म से आरास्ता करना है, इल्म उन तक पहुंचाना, उन्हें आलिम बनाना, उन्हें दीन से आगाह करना। खुद तबलीग यही तो होता है, और क्या होता है तबलीग में? दीन का पैगाम लोगों तक पहुंचाना। चुनांचे कुरान मजीद में इरशाद होता है कि लक़द मन्ना अल्लाहु अलल मोमिनीन इज़ बअसा फीहिम रसूलन मिन अन्फुसिहिम यतलु अलैहिम आयातिहि वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा वइन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। यकीनन अल्लाह का एहसान है मोमिनों पर। क्या एहसान है? कि अल्लाह ने उनमें ही से एक ऐसा रसूल भेजा जो आयात इलाहिया की तिलावत करता है, उनके नफ्सों का तस्किया करता है, और उन्हें ज़ेवर इल्म से किताब हिकमत की तालीम देता है, ज़ेवर इल्म से उन्हें आरास्ता करता है। काहे के लिए आया है? नश्र इल्म, लोगों तक पैगाम हक पहुंचाने के लिए अंबिया को भेजा गया। फरीजा फरीजे तबलीग। आप कुरान मजीद की आयतों में देखिए, एक ही सूरे के अंदर, एक ही सूरे के अंदर चार पांच नबियों की जबानी जो नकल किया जा रहा है, मैं काहे के लिए आया हूँ? जनाब नूह की जबानी नकल होता है, जनाब नूह ने फरमाया कौम लैसा बी वलाला। कौम जब जनाब नूह उन तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाते थे, दीनी तालीमात उन तक पहुंचाते थे, तो
तो जाहिर सी बात है तरह तरह के उन पर इल्जाम लगाया जाए, गुमराह खुद थे, इल्जाम गुमराह ही पैगंबर पे लगा। आज बहुत सारे लोग गुनाहों में गर्क हैं, लेकिन वो मुबल्लिगीन जो वाकई दीन खुदा को पहुंचाने की कोशिश करते, कितने इल्जाम उन पर लगाए जाते हैं। वो नई बात नहीं है, अंबिया के साथ भी यही होता रहा। कोई ऐसा नबी नहीं इस पर इल्जाम न लगा हो, कोई ऐसा नबी नहीं इस पर इल्जाम न लगा हो। गुमराह नहीं हूं, इन्नी रसूल उम्मी रब्बिल आलमीन, मैं रब आलमीन की तरफ से रसूल बना के भेजा गया हूं। मैं क्या कर रहा हूं, उबल्लिगुकुम रिसालात रब्बी, मेरा काम क्या है, रसूल बना के भेजा क्यों, मेरा काम क्या है, मेरा काम यह है अपने परवरदिगार के पैगाम को तुम तक पहुंचाना, पैगाम इलाही की तबलीग के लिए मैं आया हूं। जनाब हूद के जमाने भी यही बात नकल की, या कौम लैस बी सफाहा, उन्हें गुमराह कहा गया, नहीं अहमक कहा गया है ना। आज भी बहुत सारे मुबल्लिगीन, अरे तो कुछ जानते ही नहीं है, पता नहीं किस दौर के लोग हैं, अहमक लोग, यानी अगर उनकी मर्जी के मुताबिक आप तकरीर करें तो आपसे बड़ा आलिम और फाजिल और काबिल कोई नहीं है, लेकिन अगर उनकी मर्जी के खिलाफ आप बोलने लगे, ताज्जुब होता है हमें बाद औकात अपनी कौम के ऊपर और अपने ऊपर भी ताज्जुब होने लगता है। क्या आप देखें, अल्लाह ने हमें दो चीज़ अदा की है, जिस्म दिया है, रूह दिया है। जिस्म बीमार हो जाता है तो डॉक्टर के पास जाते जाते हैं कि नहीं जाते हैं। अच्छा, उस डॉक्टर से क्या तवक्को रखते हैं, जो हमें पसंद है वो कहे, जो हमारी मसलहत है वो कहे। क्या चाहते हैं डॉक्टर से, अपनी पसंद का नुस्खा चाहते हैं या अपनी मसलहत का नुस्खा चाहते हैं। जिस्म की बात है ना, जिस्म की बीमार पड़ा, डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर से क्या चाहते हैं, शुगर खुदा ना खास्ता अगर हमें है तो हमसे क्या चाहते हैं कि वो डॉक्टर हो जो मीठा खाने की इजाजत दे दे हमें। ना हम ये चाहते हैं कि जो हमें पसंद है वो कहे, और ना डॉक्टर इस बात पे तैयार है कि जो हमें पसंद है वो कहे। अभी दो डॉक्टर कौन है, डॉक्टर तो बहार खुल्ला खुल्ला कहता है मैं डॉक्टर बनाऊ पैसा कमाने के लिए, तो थोड़े बहुत से हैं भी जो बात नहीं कहते, लेकिन उमूमन अपनी फीस का ऐलान भी कर देते हैं, इतनी हमारी फीस है, और साफ साफ कह देते हैं साहब मैं कोई यहाँ पर खैरात के लिए तो नहीं बैठा हूँ, कमाने के लिए आया हूँ। तो डॉक्टर जो मतलब में बैठा है पैसा कमाने के लिए, मगर उसमें भी इतनी शराफत है, वो पेशेंट की पसंद नहीं देखता, उसकी मसलहतों को देखता है। लेकिन हम जो मेंबर पे आते हैं, हम तो कभी नहीं कहते कि हम पैसा कमाने आए हैं, हम तो यही कहते हैं हम तो खादिमे दीन हैं, हम तो खुदा के लिए आज इल्म हासिल कर रहे, कहते तो यही है ना। लेकिन ये कैसे हो सकता है, वो तो अपने पेशेंट की पसंद का ख्याल न रखे, और हम जो तबीब रूहानी हैं हम अपने पेशेंट की पसंद और नापसंद के तहत मजलिसे पढ़ेंगे, सलात पढ़ेंगे, मुहम्मद व आल मुहम्मद। जबकि जिस्मानी बीमारियों के मुकाबले में रूहानी बीमारी तो ज्यादा अहम, क्या होगा जिस्मानी बीमारी में, यही तो होगा ज्यादा से ज्यादा 50 साल जिंदगी कम हो जाएगी और क्या हो, मरना तो है ना एक दिन, और तो कुछ नहीं है। जिस्मानी बीमारी का अगर सही इलाज न हो सका तो ज्यादा से ज्यादा 50 साल की उम्र खतरे में पड़ गई, लेकिन अगर रूहानी बीमारियों का इलाज न हो सका अबदी जिंदगी खतरे में पड़ गई, अबदी जिंदगी खतरे में पड़ गई। अगर वो उलमा आ जाते वो जो है मुबल्लिगीन आते तो अजब है कि कौम को भी इनसे वही चाहिए जो इन्हें पसंद है, जहां पसंद के खिलाफ किसी मौलवी ने जबान खोली इल्जामात का तोहमतों का एक सिलसिला शुरू हो जाता है। अलबत्त अर्ज किया कि नई बात नहीं है, अंबिया के जमाने भी फरमाते हैं या कौम लैस बी सफाहा, मैं बेवकूफ नहीं हूं, इन्नी रसूलुम मिन रब्बिल आलमीन, मैं आलमीन के रब का रसूल बना के भेजा गया हूं, काहे के लिए आया हूं, उबल्लिगुकुम रिसालात रब्बी वा इन्नी लकुम मिनन नासिहीन, हमारा शुमार जो है तुम्हारे खैरखाहों में है, हम तुम्हारे खैरखाह है। याद रखिएगा मुबल्लिग के बुनियादी शर्त यह है कि वो खैरखाह हो,
मुबल्लिग सिर्फ वो नहीं है जो तनकीद करे, मुबल्लिग सिर्फ वो नहीं है जो समाज के फकत मनफी जो है पहलुओं पर निगाह रखे, लोगों को जलील करना चाहे, तहकीर करना चाहे, नहीं। खैरखाही जो है बुनियादी शर्त है। जनाब साले के सिलसिले में भी यही मिलता है, जनाब साले फरमाते हैं कि या कौम कद अबलगतुकुम रिसालत रब्बी, ऐ कौम हमने अपने परवरदिगार के पैगाम को पहुंचा दिया। तो जितने भी हैं अंबिया, अंबिया के आने का मकसद, बेशत अंबिया का मकसद क्या है, बेशत अंबिया का मकसद तबलीग है। आज मुबल्लिगीन वही फरीजा अंजाम दे रहे हैं जो अंबिया का फरीजा है। दर्जा और मकाम कोई मामूली दर्जा और मकाम नहीं है। तो अजीजो मुबल्लिगीन और तबलीग का बहुत बड़ा मकाम, बहुत बड़ा दर्जा है। लेकिन जैसा मैंने अर्ज किया, सिर्फ आलिम होना काफी नहीं है, वैसे ही सिर्फ मुबल्लिग होना काफी नहीं है। मुबल्लिगों की एक पहचान है, मुबल्लिगों की एक शान है, उसी से पहचाना जाएगा कि ये कौन वाला मुबल्लिग है। ये वो मुबल्लिग है जो जिसे अल्लाह ने फजीलत अदा की है, या ये वो मुबल्लिग है जिसे अल्लाह ने वादे अजाब दिया है। जो इलाही मुबल्लिग है उनकी शान कुरान यूं बयान करता है, अल्लज़ीना يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون احدا الا الله وكفى بالله حسيبا। जो मुबल्लिग हैं, किस चीज के मुबल्लिग, الذين يبلغون رسالات الله, जो अल्लाह के पैगामात के मुबल्लिग हैं, उनकी शान ये है कि वो अल्लाह से डरते हैं और अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते। अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते हैं, न वो गुर्बत से डरते हैं, न वो गुमनामी से डरते हैं, न वो बदनामी से डरते हैं, न जालिमों के जुल्म से डरते हैं, न समाज की तहकीम और तौहीन से डरते हैं, न अपने बाल बच्चों के फ्यूचर के तबाह होने से डरते हैं। الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه, सिर्फ और सिर्फ खुदा का खौफ, खुदा के सिवा किसी चीज का खौफ नहीं है। अगर वाकई यह बात हम मोहम्मद अस्करी के दिल में बैठ जाए, मैं बकिया अफराद की बात नहीं करता, मैं अपनी बात करता हूं, अगर हमारे दिल में यह बात बैठ जाए, कभी यह नहीं हो सकता है कि हम ये देखें कि लोगों की पसंद क्या है। हमें ये पूछना पड़े कि हम बाराबंकी जा रहे हैं, मस्जिद पढ़ रहे हैं, तो वहां पहली दफा जाकर अगर जा रहे हैं, कच्चे में कई दफा आ चुका, पहली दफा जाओ, वहां के लोग पसंद क्या करते हैं, पूछता बाब लोग पूछते हैं ना, वहां क्या पसंद किया जाता है। अगर हमें खुदा का खौफ है तो ये नहीं पूछेंगे कि पसंद क्या है, ये पूछेंगे कि यहाँ वालों की मसलहत क्या है जिसे इस वक्त बयान किया जाए, कौन सा मौजू ऐसा है जिसे बयान किया जाए जिससे यहाँ के मोमिनीन को फायदा पहुंचे। الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون احدا, जिस दिन इस चीज को हमने बावर कर लिया, ताकतवर तरीन हुक्मरा भी हमारे सामने झुकने पर मजबूर हो जाए। वैसे एक नमूना आपकी खिदमत पेश करूं, वक्त बहुत तंग है, बहुत कम है। ईरान के अंदर एक आलिम दीन गुजरे हैं, सैयद हसन मुदर्रिस, ये वो शख्सियत है जिसका इमाम खुमैनी बार बार नाम लेते थे, बार बार तस्करा करते थे, दस्तूरान की नोट पर उनकी तस्वीर भी छपी हुई है। फकीह भी थे, मुज्तहिद भी थे और मेंबर पार्लियामेंट भी थे। आज की बात नहीं, 100 साल पहले की बात बता रहा हूं, यानी 100 साल पहले भी दीन और सियासत को इकट्ठा किया जाना मुमकिन था। वो फकीह भी थे, मुज्तहिद भी थे, मेंबर पार्लियामेंट भी थे। जमाना था शाह के बाप का, मोहम्मद रजा शाह के बाप, ये जो है रजा शाह कबीर जिन्हें कहा जाता है, उनका जमाना था। डिक्टेटर इंसान, सफाक जल्लाद, किसी की हिम्मत नहीं थी एक लफ्ज इसके खिलाफ बोलने की। पूरी पार्लियामेंट में सिर्फ एक शख्सियत थी सैयद हसन मुदर्रिस की, सैयद हसन मुदर्रिस की वाहिद शख्सियत थी जो पार्लियामेंट में रजा शाह के खिलाफ जबान खोलते थे। एक दिन पार्लियामेंट के सीढ़ियों से ऊपर जा रहे थे पार्लियामेंट में दाखिल होने के लिए, रजा शाह का आमना सामना हो गया, रजा शाह ने हसन मुदर्रिस का गरीबान पकड़ लिया, कहा क्या चाहते हो हमसे। बड़ी सादगी से जवाब जाते हैं, हम चाहते हैं कि तुम दुनिया में न रहो। जल्लाद के सामने धमकियां देने लगा,
हसन मदरिस कहते हैं धमकी किस चीज़ की दे रहा है, अल्लादीना जो बल्लगुना रसालात अल्लाह यक्षौन हु वला यक्षौन, किस चीज की धमकी दे रहा है, जेल में ले जाएगा। खुदा की कसम जेल का खाना हमारे घर से अच्छा है, खुदा की कसम जेल का कपड़ा मेरे कपड़े से अच्छा है, जेल की कोठरी मेरे कोठरी से अच्छी है। मार डालेगा, मरना तो है ही, जिल्लत की मौत मरने से बेहतर है कि इज्जत की शहादत हासिल करके मर जाओ। गिरफ्तार हुए शहीद किए गए, लंबी दास्तान है, फिलहाल उसमें नहीं जाना चाहता, वक्त नहीं है। तो अजीज़ो जहां की चीज आ जाए यख्शौनहु वला यख्शौना अहदा, सिर्फ और सिर्फ अगर खौफ खुदा अगर आ गया, सिर्फ अगर खौफ खुदा है तो फिर कोई चीज भी हक बयानी से हक गोई से इंसान को नहीं रोक सकती है। मरहूम हुज्जतुल इस्लाम सना जैदी ऐसे ही मुबल्लिग़ थे, ऐसे ही मुबल्लिग़ थे। हमारे उनके फकत एक मुलाकात हुई, मदारपुर टांडा गया था मजलिस पढ़ने के लिए, वहीं उनसे मुलाकात हुई। वो अमाना था कि जब उनके इलाके में कुछ उनके खिलाफ मुहिम चल रही थी, कुछ उन्होंने बाल इकदाम किए थे जो लोगों से बर्दाश्त नहीं हो पा रहे थे, हलक से उतर नहीं रहे थे, उनके ऊपर तरह तरह के इल्जाम भी लग रहे थे, हालात काफ़ी पेचीदा हो चुके थे। कई जगहों से हमारे पास टेलीफोन आए कि आप जा रहे हैं मदारपुर, तो इस मौजू को जरूर छोड़िएगा अपनी मजलिस में, क्योंकि मुख्तलिफ जगहों से खबरें आई थी। लगा हमने एक कुल्ली तौर पर एक मौजू को छेड़ा, 25 मिनट मौजू पर तकरीर किया, वहीं पर हमारी अच्छा वो भी मजलिस में बैठे थे, मैं शादी लिबास में हमारे नहीं थे, हम समझे होंगे कोई मोमिनीन में सिर्फ, इससे पहले मैंने कभी उनको देखा नहीं था। बाद में आए, आने के बाद अपना तारफ कराया कि मैं ये जो है वो सना अब्बास हूँ। उसके बाद जो गुफ्तगू उनसे वो चंद लम्हों की या उनके बारे में जो कुछ सुना बाद अहबाब के जरिए से, वाकई वही मुबल्लिग़ थे जिसका तारफ कुरान करा रहा है, यख्शौनहु वला यख्शौना अहदा, अल्लाह के सिवा किसी का उन्हें खौफ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अगर खौफ है तो अल्लाह का खौफ है। दूसरी सिफत जो कुरान मजीद ने बयान की है, शायद बहुत सारे लोग इससे इत्तेफाक न करें, कि बहरहाल हम में यही लग रहा है कि सुन्नत इलाही यही है कि मुबल्लिग़ कभी भी तकाज़ाए अजर नहीं करता, मुबल्लिग़ कभी भी तकाज़ाए अजर नहीं करता, उजरत का तकाज़ा नहीं करता है। मुबल्लिग़ का काम मामूली नहीं है, बहुत अर्ज किया कि मुबल्लिग़ का काम अंबिया का काम है। मुबल्लिग़ की अहमियत फिर मैं एक हदीस बयान कर दूं, कितना अहम है मुबल्लिग़ का दर्जा और मकाम, उसका रुतबा कितना अहम है। जंग खैबर आप सब लोगों की सुनी हुई है, अगर किसी से पूछा जाए तो जंग खैबर के मौके पर मौलाए कायनात की सबसे बड़ी फजीलत क्या है, सबसे बड़ी फजीलत क्या है, तो कोई कहेगा साहब वो पत्थर पे दीन का अलम गाड़ देना सबसे बड़ी फजीलत है, कोई कहेगा मरहब जैसे पहलवान को पछाड़ देना सबसे बड़ी फजीलत है, कोई कहेगा बाबे खैबर को उखाड़ देना सबसे बड़ी फजीलत है ना, यही फजीलतें बयान की जाएंगी। लेकिन जो फजीलत मौलाए कायनात की पैगंबर अकरम ने खैबर के मौके पर बयान की है वो इनमें से कोई भी नहीं है, इनमें से कोई भी नहीं है। यकीनन बाबे खैबर का उखाड़ना फजीलत है, यकीनन मरहब जैसे पहलवान को पछाड़ देना फजीलत है, मगर अली जैसे के लिए नहीं। फजीलत तो अशखास के लिहाज से होती है ना, एक बच्चा आए 5 मिनट की तकरीर कर दे यहाँ पर, आप सब उसकी तारीफ करेंगे माशाल्लाह सुभान अल्लाह वाह वाह, फजीलत है उसके लिए। अगर वही 5 मिनट की तकरीर मैं करके उतर आऊ तो आप मानेंगे उसे, फजीलत साहिब फजीलत के लिहाज से देखी जाती है। पैगंबर अकरम ने जो फजीलत मौलाए कायनात की खैबर के मैदान में बयान की है, एक तो अलम मिलने से पहले वाली है, उसकी उसको भी बयान कर रहा हूं तो आपको याद है, अलम मिलने के बाद पैगंबर ने क्या कहा है, जिस वक्त पैगंबर अलम दे चुके हैं मौलाए कायनात को, मौला मैदान में जा रहे हैं खिताब करके कहते या अली लन यहदी अल्लाह बिका रजुलन खैरुल लका मा फिद दुनिया खैरुल लका मिन दुनिया व मा फीहा, ए अली अगर तुम्हारे जरिए से अल्लाह किसी एक की हिदायत कर दे, किसी एक भटके हुए को रास्ते पर लगा दे, तमाम नेमतों से बढ़ के ये फजीलत है तुम्हारे लिए। सलावात पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद,
تو مبلغ کا کام کوئی معمولی کام نہیں ہے, بڑا عظیم کام ہے, بہت بڑا کام ہے. لیکن اس عظیم کام کے بدلے میں مبلغ کبھی عوام سے اجرت نہیں دیتا. سورہ شعراء میں کم سے کم پانچ نبیوں کی زبانی بیان کیا گیا, پانچ نبیوں کی زبانی ہے کس سورہ, جناب نوح کی زبانی, جناب ہود کی زبانی, جناب لوط کی زبانی, جناب صالح کی زبانی, جناب شعیب کی زبانی, پانچ نبیوں کے دبا. ایک ہی آیت کو بار بار دہرایا ہے, جو قل ما اسألکم علیہ من اجر اجری الا علی رب العالمین. کہہ دیجئے کہ ہمیں تم سے کوئی اجر نہیں چاہیے, کام عظیم ہے, بہت بڑا کام ہے, اجرت تم سے نہیں چاہیے, چاہیے اجرت جس نے مبلغ بنایا ہے اسی سے اجرت چاہیے, جس کا کام ہے وہی ہماری اجرت بھی ادا کرے گا. کیونکہ عزیزو تبلیغ کی اجرت کوئی دے بھی نہیں سکتا. اگر واقعی کوئی مبلغ اپنی اجرت مانگتا ہے اس سے بڑا کوئی احمق نہیں ہے. آپ کے پاس ہیرے کی انگوٹھی ہے, کروڑوں اس کی قیمت ہے, آپ اگر 100 روپے میں جا کے بیچ رہے ہیں کیا کہا جائے گا؟ عقل مند یا احمق؟ کیا کہا جائے گا؟ احمد کہا جائے گا نا. تبلیغ کی قیمت کیا ہے؟ صرف ایک روایت پڑھ کے میں اس کو تمام کرتا ہوں. صدیقہ طاہرہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا, آپ کی خدمت میں ایک خاتون آتی ہے, بی بی میری ماں یہ جو بیمار ہے بہت, اس کا ایک سوال ہے, اس کا جواب آپ سے پوچھنے آئی ہوں. سوال اس نے پیش کیا, معصومہ نے سوال کا جواب دیا, جواب سننے کے بعد اس نے وہی سوال پھر دہرا دیا, معصومہ نے پھر اسی خوش دلی سے جواب دیا جس خوش دلی سے پہلی مرتبہ جواب دیا, اس نے پھر وہی سوال کر لیا تیسری مرتبہ. طے سے بات ہے یہاں پر اساتذہ گرام بیٹھے ہوئے ہیں, ہم لوگ بھی پڑھاتے ہیں, ہمارا شاگرد اگر ایک ہی بات کو پہلی مرتبہ تو پیار محبت ہے, دوسری دفعہ تھوڑا تیوری چڑھا کے تیسری دفعہ اس دفعہ کیا حاصل ہوگا, وہی سوال دہرایا جا رہا, کتنے کھامڑ ہو بھائی, کتنے رحمت ہو, تمہیں سمجھ ہی نہیں آ رہا, کم ذہن ہو, ہزار خطابات سے نوازے گے نا. اس نے تیسری دفعہ سوال کیا, معصومہ نے پھر اسی خوش دلی سے بیان کیا, چوتھی دفعہ, پانچویں دفعہ, چھٹی دفعہ, 10 مرتبہ اسی سوال کو دہرایا, اور معصومہ ہر مرتبہ اسی خوش دلی سے جواب. اب اسے خود شرمانے لگی, کہنے لگی بی بی میں نے آپ کو بڑی زحمت دی, آپ کا احسان کہ آپ نے ہمارے سوالوں کا اتنی خوش دلی سے جواب دیا. معصومان کا کیا کہا؟ ہمارا احسان تم پر, ہمارا احسان تم پر, نہیں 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 تمہارا احسان مجھ پر کہ تم نے ہم سے سوال کیا. بڑی عجیب بات ہے نا بھائی, کوئی فری کا ٹیوشن پڑھانے والا اگر کسی کو مل جائے تو آج کل بہت مشکل سے ملتا ہے, فری کا ٹیوشن پڑھانے والا مل جائے تو ٹیچر کا احسان ہے یا طالب علم کا احسان ہے؟ فیس دینے والا تو کہہ سکتا ہے کہ ہمارا احسان ہے, آپ کے گھر میں جو ہے وہ چولہا نہیں جلتا, لیکن جہاں فری میں پڑھایا جا رہا ہے وہاں کس کا احسان ہے؟ ٹیچر کا احسان ہے نا شاگرد پر. معصومہ کہتے نہیں, تمہارا احسان ہے مجھ پر کہ تم نے ہم سے سوال کیا. کیوں تم کہہ رہے ہو آپ کو زحمت دیا, ہمیں زحمت نہیں ہوئی. معصومہ فرماتی ہے دیکھو یہ بوجھ ہے, 40 کلو, 50 کلو, 30 کلو کوئی بوجھ ہے, تم سے کہا جائے اس کو چھت پر پہنچا دو. عالم دین آتا ہے کبھی اسٹیشن سے, اٹیچی بھی بھاری اس کی اگر ہے, 3-4 اٹیچی لے کر کے آئے ہوئے ہیں, ایک نوجوان بولا بیٹا یہاں آنا یہاں آنا, اور اٹھا کے دیکھا بہت بھاری ہے, اس کو اوپر لگ پہنچا دو. خیر مولانا نے کہہ دیا ہے تو کسی صورت سے کراتے اور آتے پہنچا دے گا, اس کے بعد راستہ ڈھونڈے گا کہاں سے نکل جائیں گے, مولانا کا سامنا نہ ہونے پائے, کبھی 2 دن اور ہے. اچھا لیکن اگر مولانا صاحب یہ کہ بیٹا یہ اٹیچی پہنچا دو, ہر اٹیچی کے بدلے میں تمہیں $3,00,000 دیں گے, ہر اٹیچی کے بدلے میں, 3 لاکھ روپے بھی نہیں, $3,00,000 تمہیں دیں گے. تو اٹیچی جلدی سے پہنچا کے پھر پلٹ جائے گا, مولانا اور بھی ہے, اور بھی ہے کوئی اٹیچی؟ اب یہ اٹیچی لے جانے کے لیے بھاری ہوگا؟ ہرگز نہیں. ایک
डेसी का $3,00,000। अब ये किसका एहसान है? डेसी ले जाने वाले का, या जो $3,00,000 दे रहा है जिंदगी भर कमाते तो $3,00,000 में मिलते एक अटैची की। मासूमों ने फरमाया सुनो, अगर किसी से कहा जाए इस बोझ को छत पर पहुंचा दो, इसके बदले में $1,00,000 मिलेगा, तो $1,00,000 तकरीबन $3,500 का हो जाता है। $1,00,000 तुम्हें मिलेगा। अयुस्कलो अले, क्या ये बोझ ले जाना उसे भारी होगा? हरगिज नहीं। मासूम ने कहा सुनो, तुमने मुझसे सवाल किया, तुम्हारे सवाल का मैंने जवाब दिया, अल्लाह ने हर सवाल के जवाब के बदले में जो अजर व सवाब हमें दिया है, अगर उसे मोतियों में कन्वर्ट कर दिया जाए, ढेर आसमान तक पहुंच जाएगा, मोती खत्म न होंगे, सलावात पढ़ेंगे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। यह है तबलीग की कीमत। अपने अमल की कीमत को हम पहचाने के हम कितना अहम काम अंजाम दे रहे हैं, उसे चंद हजारों के बदले में बेच दें, क्या देगी कौम? क्या देगी? तय कर लीजिए, मांग लिए, कितना मांगिएगा? 50,000 एक मजलिस का, 1,00,000 एक मजलिस का, 10,00,000 एक मजलिस का, इससे ज्यादा मिलेगा? 10,00,000 के बाद तो सोच भी नहीं सकते है ना, तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अब तक किसी कहानियों में भी नहीं आया है कि किसी को एक मजलिस के बदले में 10,00,000 का मिल गया हो। तो 10,00,000, 20,00,000, 20,00,000 दे देंगे और क्या दे देंगे? और याद रखिए, एक माल की कीमत एक ही दफा मिलती है, दो दफा नहीं। अगर दुनिया में कीमत ले लिया तो फिर आखिरत में उम्मीद न रखिएगा। इसीलिए हमारे यहाँ हदिया कहा जाता था, उजरत नहीं कही जाती थी। सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद वाले। अभी देखो 6 मिनट रह गए हमारे पास, में जिसको तमाम करना है 6 मिनट। अल्लाह ने फजीलत दी बनी नौ इंसान को तमाम मखलूकात पर, उलमा को इंसानों पर, और उलमा पर उन उलमा को जो अमल करते हैं। अमल का एक जरिया है तबलीग, एक मिस्ताक अमल का तबलीग दीन है, जिसकी अहमियत और कीमत इतनी है। सारे अंबिया ने अपनी फलसफे करबला भी तो यही तो है। क्यों इमाम हुसैन गए थे मदीने से निकल के? इमाम हुसैन मदीने से निकल के किस लिए गए थे? इन्नी लम अखरुज शिरम वला बकरा वला बुखसदम वला ज़ालिमा इन्नमा खरजतु लितलब इस्लाह फी उम्मते जद्दी उरीदु अन आमुरा बिल मारूफ व अनहा अनिल मुनकर। तबलीग दीन क्या है? इस्लाह उम्मत ही तो है। तबलीग दीन क्या है? अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर ही तो है। हुसैन इब्ने अली मदीना छोड़ रहे, करबला जा रहे हैं, वो भी कितनी बड़ी कुर्बानी दे करके। कुर्बानी यानी शायद ये कुर्बानी पेश आए, नहीं यकीन है कि होने वाला है, यकीन है कि ये होने वाला है। मदीने में जिन जिन लोगों ने रोकना चाहा, सबसे बता हमें मालूम है, ना ने उम्मे सलमा से भी कह दिया तो हाँ हमें मालूम है क्या होने वाला, बेखबर नहीं है। जो भी हुसैन के साथ करबला के मैदान में आया, इम्तियाज ही करबला वालों का यही है कि उन्हें पूरी खबर थी, अच्छी तरह से जानते थे क्या होने वाला है। जो आया था वो दीन खुदा पर कुर्बान होने के जज्बे ही से आया था। सबके दिल में यही है कि हमें दीन खुदा पर कुर्बान हो जाना है। जिनके लिए खुद कुर्बानी पर अपनी देना मुमकिन था, वो अपनी कुर्बानी की तैयारी कर रहे थे। और जिन माओं के लिए, जिन माओं के लिए मैदान जिहाद बंद था, जो मैदान जिहाद में जाके दर्जे शहादत पर फायज नहीं हो सकती थी, वो अपनी गोद के बालों को कुर्बानी के लिए तैयार कर रही थी। ये सिर्फ खानदान इस्मत से मखसूस नहीं है, बल्कि असहाब की अजवाज भी जो है उनका भी यही आलम है। शब आशूर सिर्फ फरवा कासिम को नहीं समझा रही है, सिर्फ जनाब कुबरा अपने बच्चों को कुर्बानी के लिए आमादा नहीं कर रही हैं, बल्कि खैमे में मुस्लिम इब्ने औसजा के जौजा भी अपने बच्चे को कुर्बानी के लिए तैयार कर रही हैं। बेटा कल कुर्बानी का दिन है, माँ को सुरखुरु कर देना। आशूर का दिन आ गया, जंग शुरू हो गई, एक एक करके असहाबे हुसैन शहीद होने लगे।
यहाँ तक कि मुस्लिम इब्ने औसजा शहीद होकर के जमीन पर तशरीफ लाते हैं, हुसैन के सामने मुस्लिम का जनाजा पड़ा है। अचानक हुसैन ने क्या देखा, एक बच्चा मक्तल की तरफ तेजी से जा रहा है, कमर में तलवार बंधी है, मगर बच्चा इतना कमसिन है कि तलवार जमीन पे खर्च दी जा रही है। एक दफा हुसैन कहते हैं साहब से, देखो किसका बच्चा है, कहाँ जा रहा है, रोको इस बच्चे को। बच्चे को लेकर के माँ की खिदमत पे आते हैं, माँ पूछते बेटा किसके चश्मों से रहा हो। मौला इसी बूढ़े सहाबी का मक्तल। बेटा कहाँ जा रहे हो, आका आपकी नुसरत के लिए मैदान में जा रहा हूँ। बेटा खैमे में वापस चले जाओ, तुम्हारी माँ के लिए तुम्हारा गम का तुम्हारे बाप का गम काफी है। बेटा कहता है मौला ये तलवार तो मेरी माँ ही ने मेरी कमर में बांधी है। अभी गुफ्तगू हो ही रही थी कि दफा दर खैमा से आवाज आई, मौला मुस्लिम ने अपनी कुर्बानी पेश की, इसे मेरी तरफ से कबूल कर लीजिए। अजरकुम अल्लाह। अजीजो करबला में जो है अर्ज किया कि सब कुर्बानी के लिए बेचैन है, लेकिन शुहदाए करबला का एक अदब और एक तहजीब ये थी, जोश तो है, जोश शहादत है, जज्बे शहादत है, लेकिन इमाम के इशारे के मुंतजर है। अदब ये था, कोई शहीद जोश में आके मैदान में नहीं गया है जब तक इमाम से इजाजत न मिल गई है, और इमाम ने भी किसी को आसानी से इजाजत नहीं दी है। मकातिल में यही है ना, जो शहीद भी आता था हत्ता हूं को भी आसानी से इजाजत नहीं मिली है। अब क्या समझते हैं उन्होंने मोहम्मद को आसानी से इजाजत मिल गई। मकातिल में यही है ना कि उन्होंने मोहम्मद एक गोशे में खड़े हैं, जैनब की निगाह पड़ी, उन्होंने मोहम्मद गोशे में खड़े हैं, बच्चों को बुलाया, बच्चों माँ ने जो सबक सिखाया था भूल गए, रात में माँ ने तुम्हें क्या सिखाया था। नहीं मादर गिरा भी ऐसा नहीं है, हम जाना चाहते हैं मैदान में। कब जाओगे, जब कासिम का लाशा उठ जाएगा तब मैदान में जाओगे, जब अली अकबर का जनाजा उठ जाएगा तब मैदान में जाओगे। नहीं अम्मा हम जाना चाहते हैं, मगर बाबू जान इजाजत नहीं देते। अम्मा आप अगर चाहें तो हमें इजाजत मिल सकती है, आप अगर सिफारिश कर दें तो इजाजत मिल जाएगी। हमने यही देखा है कि मामूजान आपकी कोई बात टालते नहीं है, आपकी कोई बात मामूजान टालते नहीं है। बस ये सुनना था, जैनब ने बच्चों का हाथ पकड़ा, भाई के पास आई, हुसैन ने देखा बहन आई है। बहन कैसे आना हुआ, भैया पहले मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए, भैया ये बताइए आज तक बहन ने आपसे कुछ मांगा है। नहीं बहन तुमने आज तक कुछ नहीं मांगा, तो भैया आज ये बहन कुछ मांगना चाहती है। भैया इनकार न कीजिएगा, बोलो बहन क्या चाहिए। भैया मेरे बच्चों को मक्तल में जाने की इजाजत। अरे बहन ने मांगा भी तो क्या मांगा। लेकिन अभी तो बस चंद जुमले में इस्तेमाल कर रहा, बस करबला का एक शहीद ऐसा है जिससे हुसैन को सबसे ज्यादा मोहब्बत थी, और हुसैन ने उसे फौरन इजाजत दी, कोई तामुल नहीं है। वो कौन है, वो हुसैन का कड़ियल जवान बेटा अली अकबर। हुसैन को अली अकबर से दोहरी मोहब्बत। अरे जवान नशीन बेटा भी है और नाना की शबीह भी है। जब कभी नाना की ज्यारत का शौक होता था, हुसैन अली अकबर के चेहरे को देख लिया करते थे। मगर मक्तल का जुमला है इस्ताजना, अली अकबर ने इजाजत मांगी फाअज़ना, हुसैन ने फौरन इजाजत दे दी। बस एक जुमला अली अकबर से जरूर कहा, बेटा जाते जाते खुदी जैनब से रुख्सत जरूर हो लेना, क्योंकि जैनब ही ने तुम्हें 18 बरस पाला है। अली अकबर रुख्सत के लिए जैनब के पास आए, बीवियों को खबर मिली कि अली अकबर भी जा रहे हैं, अपने खैमों से निकल के बीवियां सब अली अकबर के खैमे में आ गईं। हर तरफ से एक ही आवाज है, या अली इरहम अला गुरबतना, ए अली अकबर कुछ तो हमारी बेकसी में रहम खाओ। अली अकबर कहते बीवियों अरे मेरा बाबा भी तो यक्का तन्हा रह गया।
बीवियों ने कहा जाओ अल अकबर खुदा हाफिज। ये आवाज जैसे ही ज़ैनब के कानों में पहुंची, ज़ैनब आगे बढ़ी, बेटा क्या कहा, मरने जा रहे हो क्या? फूफी ने 18 बरस तुम्हें इसी दिन के लिए पाला था। अली अकबर कहते फूफी अम्मा अगर मना कर देंगी तो मैं हरगिज़ ना जाऊंगा। लेकिन फूफी अम्मा एक बात याद रखिए, कल जब मैदान महशर में दादी फातिमा आपसे पूछेंगी, ज़ैनब ये बता तुझे हुसैन अजीज या अली अकबर, दादी को क्या जवाब दीजिएगा? ज़ैनब ने भी कहा खुदा हाफिज। निकल रहे हैं, बीवियां कहती है अली अकबर जाते जाते हमारी आखिरी ख्वाहिश पूरी कर दो, हम हल्का बना के खड़े हो जाते हैं, तुम हमारे दरमियान से गुजर जाओ। बीवियों ने हल्का बनाया, अली अकबर बीवियों के दरमियान से ऐसे गुजरे जैसे किसी भरे घर से किसी जवान का जनाजा उठता है। अमीर भी मुस्लिम कहता है जब अली अकबर निकलना चाहते थे कभी खैमे का पर्दा उठता था कभी खैमे का पर्दा गिरता था, मैंने वजह मालूम की, जुमला मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, वजह क्या है? पता चला जब अली अकबर निकलना चाहते हैं कोई अली अकबर के कुर्ते का दामन पकड़ के खींच लेता है, अली अकबर रुक जाते हैं, ए अजीजो ये कौन है जो अली अकबर के कुर्ते का दामन पकड़ रहा है? बीबियां तो इजाजत दे चुकी, ज़ैनब तो रुख्सत कर चुकी, अगर कोई बड़ा होता तो अली अकबर का शाना पकड़ता, कहीं ऐसा तो नहीं है जब अली अकबर निकलना चाहते छोटी बहन सकीना आगे बढ़ के कुर्ते का दामन पकड़ लेती है, ए भैया अली अकबर भैया। محمد محمد علیہ السلام کا ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما، بارِ لہٰ صدقے میں اہل بیت علیہم السلام کے ہمیں دین فہمی اور دین پر عمل کرنے کی توفیق کرامت فرما، بارِ لہٰ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کا، جو مومنین و مومنات بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عنایت فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، بابو صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے شیعان حیدر کرار محبان اہل بیت اطہار ظاہران سید الشہداء عزاداران مظلوم کربلا جہاں کہیں بھی ہوں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، مراجع کرام اور رہبر معظم انقلاب اسلامی کی حفاظت فرما، بارِ الٰہ صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے مرحوم حجت الاسلام ثنا عباس زیدی کو اپنے دامن غفران و رحمت میں جگہ عنایت فرما، ان کے بعد مندگان کو صبر اور اجر عنایت فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، جب حضرت کا ظہور ہو تو ہمارے اعمال ایسے ہوں کہ ہم ان کے اصحاب و انصار میں شمار ہو سکیں۔ اللہم عجل فی فرج مولانا صاحب الزمان وجعلنا من اعوانه وانصاره، ایک دفعہ پھر درخواست ہے سورہ فاتحہ کی برائے مرحوم حجت الاسلام سید ثنا عباس زیدی ابن سید زہیر عباس زیدی۔